Hello dear friends and students, welcome to our educational channel Study Help You। आपन को Study Help You चैनल में स्वागत करूची मु महेश। तो देखि नियंतु आज हम डिस्कशन करिबा दशम श्रेणी जीव विज्ञान बहिर द्वितीय अध्याय जहा कि नेम बा टॉपिक रो नेम रही श्वसन ता संपर्क में आम भल भाव में नोट्स किसी प्रोवाइड करवा। तो ताकू देखिए आपण मान को अनुरोध जदि वीडियोटी भल लगे लाइक करदे सांग मान सहित निहाती भाव में वीडियोटी को शेयर करेंगे और आम चैनल को जदि प्रथम थर पर आसते भी चैनल को सब्सक्राइब करने को केबे भी भूलिबेनी। तो चलतु यही सुंदर वीडियोटी आपण मान पे स्टार्ट करिबा। देख प्रथम कौन देला ना श्वसन श्वसन संपर्क में आम किसी ना किसी तथ्य आलोचना करवा। प्रथम पॉइंट आमर देला जीवर खाद्य ग्रहण। खाद्य जितेबाला जीव कौन जीव खाद्य ग्रहण कला क्यों प्रक्रिया माध्यम खाद्य ग्रहण करुच्छी ना पोषण प्रक्रिया पे मन रखिद पोषण प्रक्रिया माध्यम खाद्य ग्रहण कला कौन एक जीव एवं जिते शरीर भितर प्रवेश कला शरीर भितर जो प्रवेश कर रहा ता सरल उपादान परिणत है। सरल उपादान परिणत क्योंठी होता है ना शरीर भितर आमर खाद्यटी सरल उपादान परिणत होता है। एवं द्वितीय कथा आम मन रखा जीवर खाद्य ग्रहण ये पोषण प्रक्रिया माध्यम बॉडी भीतर को खाद्य प्रवेश करिला। एवं देखा तापर द्वितीय पॉइंट रही ग्लूकोज संपर्क में। ग्लूकोज एक सरल खाद्य मन रख ग्लूकोज हूँ एक प्रकार सरल खाद्य कोष मध्य आमर जो सेल रहा ता भीतर एंट्री करें ताबे जारित हुए और शक्ति प्राप्त हुए बा शक्ति प्रदान शक्ति पाई थाए। तेणु ग्लूकोज हूँ गोटे सरल खाद्य यह मन रखिले एवं कोष मध्य जारित होता है यही ग्लूकोज एवं शक्ति प्राप्त होता है यही आमर सरल ग्लूकोज। देन थर्ड देखा ग्लूकोज कोष मध्य जारण और शक्ति उत्पन्न करें एक आलोचना कले यह कहुए अपचय प्रतिक्रिया। कौन कहुए अपचय प्रतिक्रिया बा काटाबोलिज्म। मन रख अपचय प्रतिक्रिया बा काटाबोलिज्म कौन ना ग्लूकोज कोष मध्य जारण घटी थाए एवं शक्ति प्रदान करें यह आम कह अपचय प्रतिक्रिया। देन देख तापर देखा श्वसन प्रक्रिया घटे। श्वसन प्रक्रिया घटे कौन श्वसन प्रक्रिया घटे श्वसन प्रक्रिया घटवा समय जीव ग्रहण करथिबा खाद्यर जारण हुए कि दहन हुए। जीव ग्रहण करथिबा कौन प्राणी ग्रहण करथिबा खाद्यर जारण घटी थाए कि दहन होता है यह श्वसन प्रक्रिया घटी थाए। और द्वितीय कथा देखा शक्ति मुक्त हुई शक्तिटा मुक्त हुए रिलीज हुए एवं आमर अंगारकाम्ल ये अंगारकाम्ल हो जाए अंगारकाम्ल पड़ो अंगारकाम्ल निर्गत होता है। यहाँ श्वसन समय श्वसन प्रक्रिया घटी थाए। तो देखिए श्वसन है दुई प्रकार। श्वसन दुई प्रकार कौन कौन वायु उपजीवी श्वसन वायु अपजीवी श्वसन जहाँ को आम इंग्लीश रे कही था वायु उपजीवी श्वसन को एरोबिक रेस्पिरेशन आ द्वितीय रहा आन एरोबिक रेस्पिरेशन। वायु अपजीवी श्वसन जहाँ को आम सेकेंड बा द्वितीय बार पढ़ले देखि नवा। प्रथम जो रहा वायु उपजीवी श्वसन आम क्या पिले कहवा अम्लजान उपस्थित होता श्वसन शासन नुहे श्वसन टी प्रिंटिंग भूल अच्छी यहाँ श्वसन घोषे यही वार्डटा घोषे। वायु उपजीवी श्वसन आम क्या कहले अम्लजान दरकार करुवा अम्लजान उपस्थित घटी श्वसन को आम कहले वायु उपजीवी श्वसन। द्वितीय पढ़ले वायु अपजीवी श्वसन ताहाको आम गोटे धाड़ी गोटे वाक्य जदि आम उत्तर रखा कौन हम अम्लजान अनुपस्थित बिना अम्लजान होता घटुवा श्वसन को वायु अपजीवी श्वसन बोलिका कह जाए। देन तापर देख कोशीय श्वसन किभଳି भाव घटी थाए बा कोष भितर होता श्वसन किभଳି भाव घटी थाए बा प्रतिष्ठित होता है। कोषर जारण शक्तिमोचन अंगारकाम्ल निर्गमन कोष मध्य होता है। कोष भितर कौन कौन घटी थाए आम जानिले कोषर जारण होता है शक्तिमोचन होता है एवं अंगारकाम्ल निर्गमन बा अंगारकाम्ल निर्गत होता है। यहाँ कोष मध्य घटी थाए बा एभली सिस्टम आसी थाए। द्वितीय देखिबा आम देखिले कोशीय श्वसन पर मुख्य आधार कौन जदि एभली प्रश्न आसिला ग्लूकोज अणु तार मुख्य आधार एवं यही ग्लूकोज अणुटी 6 कार्बन विशिष्ट एथिरे 6टी कार्बन जोड़ी होकर रही थाए। तेणु कोशीय श्वसन पर मुख्य आधार हूँ ग्लूकोज अणु हूँ 6 कार्बन विशिष्ट यह भल भाव में मन रखिद। देन तापर देखा नेक्स्ट रे ग्लूकोज अणुर जिते जारण घटी थाए यहाँ अम्लजान उपस्थित होता है। मन रख ग्लूकोज अणुर जारण घटिला बेले अम्लजान उपस्थित कौन कौन निर्गत करती आ कौन कौन गठन करती आमको मन रखा पड़ो। ग्लूकोज अणुर जिते जारण घटे से अम्लजान उपस्थित से जारणटा घटी थाए एवं अंगारकाम्ल बा CO2 आम जहाँ को कहूचे कार्बन डाइऑक्साइड बा अंगारकाम्ल गैस निर्गत होता है। अधिक शक्तियुक्त विजारित अणु जारित अणु नुहे विजारित अणु एवं सेगुड़िक अधिक शक्ति पाई थांती जो गुड़िक विजारित अणु सृष्टि हुआ ताहा अधिक शक्तियुक्त होती। तेणु अधिक शक्तियुक्त विजारित अणु
गठन होता है ता सहित शक्ति मुद्रा मध्य गठन होता है। शक्ति मुद्रा क्या कहुए मत कमेंट बॉक्स जरिया निहाती भाव में आंसर टी प्रदान करिवो। तेणु ग्लुकोज अणुर जारण घटी थाए अम्लजान उपस्थित अंगारकाम्ल गैस निर्गत हुए अधिक शक्तियुक्त होता विजारित अणु ता सहित शक्ति मुद्रा गठन करिथांती। तापर देखिए पिले माने जो समीकरण देला गोटे रासायनिक समीकरण किभଳି भाव देला एई प्रथमटा देला एटा होची ग्लुकोज रो अणु संकेत आम कहबा C6H12O6 प्लस 6O2 अर्थात अम्लजान अणु एठी 6टी जोड़ा गला मिसला फल जो जेतले जारित हैला शक्ति मोचित हैला शक्ति ता सहित 6CO2 अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड गैस 6टी बाहरला एवं ता सहित H2O बाहरला H2 बाहरला। तो H2 रो अर्थ कौन मते कमेंट बॉक्स जरिया दब H2 रो अर्थ कौन ठीक अच्छे। तो कौन पाई एठी H2 लिखा जाइए। तापर पिले देख आम ये तीनोटी कथा आलोचना करवा। श्वसनर पर्याय कोशीय श्वसन जो पूर्वर पढ़िले ताहा 3 पर्याय विशिष्ट होता है। गोटे है ग्लाइकोलिसिस जहाँकि इंग्लिश रे आम से ग्लाइकोलिसिस पढ़ी था। आ गोटे है साइट्रिक अम्ल चक्र बा साइट्रिक एसिड साइकिल एवं चक्र जो साइकिल बोली कहुए जैसे वाटर साइकिल कहती जल चक्र को कहुए। तापर तृतीय देखिले इलेक्ट्रॉन परिवहन संस्था इलेक्ट्रॉन को जे परिवहन करे गोटे जगार अन्य जगह को ट्रांसपोर्ट करें ताकू आम कहले इलेक्ट्रॉन परिवहन संस्था बा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम। यही भाव में तीनोटी सिस्टम बा तीनोटी पर्याय विशिष्ट आमर कोशीय श्वसन घटी थाए। तापर पिले देखिबा कौन देखिबा आंसर टी देखि नियंतु प्रश्न देखि नियंतु। प्रथम हेडिंग रे देला कोशीय श्वसनर आधार। कोशीय श्वसनर जो आधार ताकू को बेस को आधार करिबा कहा को आधार करी कोशीय श्वसन गठन होता है तार आधार हेउची कोश जीवक। तेणु कोश भितर पिले कोश भितर कौन थाए ना आमर सेल भितर कोश जीवक थाए बा साइटोप्लाज्म थाए। कौन थाए कोश जीवक जहाँ को इंग्लिश रे हम कहते साइटोप्लाज्म। तेणु कोश भितर साइटोप्लाज्म थाए ताकू कहती इंग्लिश रे कहती साइटोप्लाज्म ओडिया रे कहती कोश जीवक। द्वितीय देखिबा से जो कोश जीवक कथाटी आलोचना कले से कोश जीवक कहा द्वारा आवृत होता है कहा द्वारा ढांकी होकर रही है कोश झिली। मन रख कोश झिली द्वारा आवृत होकर रही है किए ना कोश जीवक। ये जो कोश जीवक आम पढ़ुचे से कोश जीवक क्या भितर पिले थाए ना कोश भितर थाए। दुईटी जाक भल भाव में बुझीपार दुईटी जाक जो धाड़ी आम बुझेले देन तापर लास्ट को देखा कोश जीवक कौन कौन थाए भर्ती होकर रही है। कोश जीवक पिले विभिन्न अंगिका थाए एंजाइम थाए। एंजाइमटा कौन करती खाद्यटा को हजम कर साहाय्य करती से डॉक्टर माने प्रेस्क्राइब करती जिते डाइजेशन आपण मानकर बा खाद्य हजम शक्ति कमजोर हो एंजाइम किसी ना किसी एंजाइम दियंती। तेणु एंजाइम आम बॉडी भितर कौन करे खाद्य हजम बा खाद्य को डाइजेशन करने सिस्टम क्रिएट करे। तेणु ये जो एंजाइम पोषक गुड़िक बा न्यूट्रिएंट गुड़िक रही है ताहा कोश जीवक थाए। तेणु कोश जीवक विभिन्न अंगिका एंजाइम आउ पोषक अणुमान रही था।